गाड़ी मैं चलाऊंगी। सच? रेस? ओए तेरी गाड़ी में ब्रेक नहीं है क्या? सभी यात्रीगणों को सूचित किया जाता है कि इस गाड़ी में 2 द्वार है जिससे आपको कूद जाना चाहिए, क्योंकि बाद में मौका मिले ना मिले। यह गाड़ी लेफ्ट का इंडिकेटर देके राइट जाएगी और राइट का इंडिकेटर देके सीधा जाएगी। ऊंची ऊंची टेलर स्विफ्ट के गाने सुनने के लिए और मैडम की स्नैपचैट स्ट्रीक पे गेड़ी रूट पे आने के लिए आपका धन्यवाद। एज ऑलवेज पहुंच गए तो उस पार मिलेंगे, नहीं तो हरिद्वार मिलेंगे।